ताजा घड़ोड़ं स्वानंद न्यूज लाइब करा और बेल आईकॉन वर क्लिक करा मजबूती से बढ़ रही है तो मेरे सहकारी भरत गंगोत्री जी प्रदेश में काम करने वाली हमारी धामे मैडम और कुछ ही दिनों पहले जिनको हमने बीजेपी से जिनका प्रवेश कराया था सुनील सुखीजा तो तो जी मुझे आज बहुत आनंद हो रहा है कि पदनियुक्ति के तुरंत बाद इतनी भारी संख्या में व्यापारियों का प्रवेश नरेश वाधवानी जी आकाश वाधवानी जी के नेतृत्व में आज राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी में आप सभी लोगों का हो रहा है मैं आप सभी को आश्वस्त करता हूं कि भरत गंगोत्री जी के नेतृत्व में उल्लासनगर में राष्ट्रवादी की पूरी ताकत आपके साथ रहेगी आपके सुख दुख में आपके व्यापार में कुछ भी कभी भी कोई तकलीफ आई तो राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी आपके साथ खड़ी रहेगी ये आश्वासन इसी बहाने में आपको देता हूँ और मुझे विश्वास है कि आने वाले दिनों में राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी पूरे उल्लासनगर शहर में जो अपना वैभव था और लोकसभा का चुनाव हम महायुति के हमारे उम्मीदवार सांसद डॉक्टर श्रीकांत शिंदे जी के लेकिन आने वाले विधानसभा के चुनाव महानगर पालिके चुनाव हो सबसे बड़ी पार्टी राष्ट्रवादी फिर से एक नंबर की पार्टी उल्लासनगर शहर में भरत गंगोत्री जी के नेतृत्व में बनेगी ये मुझे विश्वास है आप सभी व्यापारी भाइयों का मैं खुले दिल से बड़े खुशी से राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी में स्वागत करता जय हिंद जय महाराष्ट्र जय गुजरात लालसाई व्यापारी असोसिएशनच्या सदस्य पदाचा राजीनामा देत आकाश वाधवानी यांनी आज राष्ट्रवादी काँग्रेस पक्षात जाहीर प्रवेश केलाय त्यामुळे कॅम्प नंबर पाच परिसरात राष्ट्रवादी काँग्रेसची ताकद वाढली आहे आकाश वाधवानी हे लालसाई व्यापारी असोसिएशनच्या सदस्यपदी सक्रिय कार्यकर्ते होते व्यापाऱ्यांच्या अनेक समस्या त्यांच्या माध्यमातून मार्गी लागल्या होत्या परंतु काही कारणास्तव त्यांना हो काम करून दिलं जात नव्हतं अखेर आकाश सुनील यांच्या राष्ट्रवादी काँग्रेस पक्षात जाहीर प्रवेश त्यामुळे भरत गंगोत्री यांची ताकद वाढली आहे आता कॅम्प नंबर पाच च्या व्यापारी सेल अध्यक्षपदी आकाश वाधवानी यांची नियुक्ती करण्यात आल्याची माहिती जिल्हाध्यक्ष भरत गंगोत्री यांनी दिली आहे आज सुनील सुखेजा जो बीजेपी भी छोड़ के राष्ट्रवादी में प्रवेश किया था आज उनके नेतृत्व में आकाश वाधवानी जो लालसाई एसोसिएशन पाँच नंबर व्यापारी एसोसिएशन है उनके उपाध्यक्ष से रिजाइन देके राष्ट्रवादी पार्टी में प्रवेश किया है और हम उन्हें उल्लासनगर पाँच का व्यापारी सेल के अध्यक्ष पे नियुक्ति कर रहे हैं और हमें आशा है कि जिस तरह आज उनके साथ इतने सारे व्यापारी लोगों ने पक्ष प्रवेश किया है और वो व्यापारियों के मसले हल करने में सक्षम भी हैं और ऐसे ही पाँच नंबर में अपने व्यापारियों भाइयों के लिए अब उनके जो भी प्रॉब्लम्स से कार्य रहेंगे वो एक ताक़त के साथ निभाएंगे और राष्ट्रवादी पार्टी पूरी इनके साथ और पाँच नंबर जितने भी व्यापारी हैं उनके साथ हमेशा खड़ी रहेगी और ताकत देती रहेगी धन्यवाद सर काम का तो तनाव बराबर है लेकिन जो काफ़ी दिनों से हमारे नेताओं का कुछ प्रेशर होने की वजह से हमें काम करने में काफ़ी परेशानियां हो रही थी इस विषय से मैं आखिर जो ये निर्णय लेना पड़ा हमने जो राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी हमने ज्वाइन की है किस प्रकार की परेशानियां थी जिसके कारण आपने पार्टी सर जैसे ऐसा है कि जैसे डंपिंग ग्राउंड के विषय में जो मैंने मानपा आयुक्त साहब को मैंने कुछ लेटर दिए थे जो आम जनता को काफ़ी परेशानी हो रही थी डंपिंग ग्राउंड से जो धुएँ से उस विषय में जो लेटर दिए थे कुछ नेता हमें इस रोकने के अफराक में थे तो उस विषय से हमने तंग आकर और परेशान होकर ये कदम उठाना पड़ा ये आपने आज पहला झटका बीजेपी को दिया है आपके उनका जो उपाध्यक्ष था मंडल का वो तोड़ के राष्ट्रवादी में है अभी और कितने लोग आने वाले आपके सर हमें हमारे जिला अध्यक्ष श्री भट गंगोत्री जी के नेतृत्व में काफ़ी व्यापारियों को विश्वास है और आने वाले दिनों में काफ़ी व्यापारी लोग जो हमारे राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी से जुड़ने वाले हैं और आज हमारे बताते हुए बहुत खुशी की बात हो रही है कि जो लालसाई एसोसिएशन के उपाध्यक्ष श्री आकाश वाधवानी जी जो आज हमारे साथ जुड़ गए हैं और हम आकाश जी का काफ़ी तय दिल से स्वागत करते हैं राष्ट्रवादी पार्टी ज्वाइन करने में और ये और काफ़ी व्यापारी जो है आज काफी आने वाले दिनों में भारत गंगोत्री जी के नेतृत्व में राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी से जुड़ने वाले हैं और ये जो है ये तो अभी टेलर है अभी पिक्चर तो अभी लिखना बाकी है वो तो आपको किसी ही दिनों में आपको पता चल जाएंगे तमाम सारे व्यापारी लालसाई एसोसिएशन में है कौन सी मजबूरी आई जो लालसाई एसोसिएशन आपने छोड़कर एन सी पी ज्वाइन की क्या वहाँ का नेतृत्व तो आपको पसंद नहीं आ रहा था जय श्री राम जैसे कि लालसाई ग्रुप में मुझे जो तकलीफें थी वहाँ पे सिर्फ तानाशाही वाला हिसाब किताब था एक तरफ़ा सिर्फ जो हमारे अध्यक्ष हैं वो एक तरफा ही फैसला लेते थे हम व्यापारियों की जो भी बातें थी वो नज़रअंदाज करते थे इसलिए मुझे भरत गंगूदी सर जी ने मुझे सुनील सुखेजा सर जी ने मुझे जो कहा उस हिसाब से मैंने राष्ट्रवादी में आने का फ़ैसला किया जो आपको बीजेपी छोड़ने का जो ये क्यों छोड़ी तो, उसके पीछे रीजन सर मैं बीजेपी से जुड़ा हुआ नहीं था मैं लालसाई व्यापारी एसोसिएशन जुड़ा हुआ था जो सिर्फ व्यापारी एसोसिएशन है मैं उससे जुड़ा हुआ था व्यापारियों की बहुत सारी समस्या, समस्या, समस्या थी जो आपने राष्ट्रवाद में प्रयोग किया है और समस्या का हल करने कोशिश बिल्कुल जैसे पहले मैं मेहनत करता था व्यापारियों के साथ कंधे से कंधा मिलाकर खड़ा रहता था आगे भी आज हमारे साथ भरत गंगोत्री जी हैं हमारी जो ताकत है वो चार गुना बढ़ चुकी है तो आगे सर ने भी मेरे से वादा किया है व्यापारी की जो भी समस्या होगी हम मिलकर हल करेंगे आप अपना प्यार और आशीर्वाद भी बनाए रखिएगा ताकि हम मार्केट के हित के लिए हमेशा कार्य करते रहें सबको पता है उनके अध्यक्ष जो बंटी कुरसे जा है बंटी कुर्सेजा हैं और उनका कहना ऐसा रहता है कि सिर्फ मैं ही राज करूं और कोई मुझे क्रॉस ना कर सके। आपकी नालक ये हो सकती है कि बंटी कुर्सेजा को हाल ही के दिनों में मंडल अध्यक्ष का पद मिला सर दो हाथ हैं दो हाथों में आप कितने लड्डू लेंगे उनका कहना है कि व्यापारी अध्यक्ष भी मैं बनूँ मंडल अध्यक्ष भी मैं बनूँ लालसाई का अध्यक्ष भी मैं बनूँ तो ये कहाँ तक सही है जो आपके साथ अठारह अठारह घंटे ड्यूटी दे रहा है आपके साथ दिन रात आपके साथ खड़ा है तो सबको हीरो बनने का चांस चाहिए साइड हीरो इंसान कब तक बनेगा आज हमें भरत गंगोरी जी का सपोर्ट है आम हो कि जो भी समस्या होगी वो मिलकर हल करेंगे आकाश ने स्वानंद मीडिया उल्हासनगर ताज्या घडामोडींसाठी स्वानंद न्यूज ला करा आणि बेल आयकॉनवर वर क्लिक करा